दोनों बच्चे माशाल्लाह से मादी हैं। 65,000 रुपए में शौकीनों 2 बच्चों के साथ आपको बकरी मिल जाएगी। ये भी इंतहाई मुनासिब भाई 35,000 रुपए में शौकीनों ये दोनों बकरे आपको दे देंगे। बेहतरीन रेट है भाई। आज तो असद गोट फार्म ने मैं समझता हूँ भाई धमाके कर दिए माशाल्लाह। इंतहाई मुनासिब सिर्फ और सिर्फ भाई 30,000 रुपए में शौकीनों आप लोगों को दे देंगे। बहरहाल कलर पैटर्न देखिए इसका भाई मैं चेहरा दिखाता हूँ। ये देखिए हिरन वाला माशाल्लाह से भाई चेहरा है। 40,000 रुपए में एक नहीं 40,000 रुपए में जोड़ी दे देंगे माशाल्लाह से भाई। क्या खूबसूरत बच्चा है भाई, लाल अदरक के अंदर पिंक नोज में। जोड़ी भाई 55,000 रुपए में दे देंगे। 4 से 5 माह के माशाल्लाह से भाई बच्चे। 35,000 रुपए में शौकीनों ये दे देंगे। 35,000 रुपए में ये दे देंगे। 65,000 रुपए में भाई जोड़ी आपको दे देंगे। 4 से 5 माह के बता रहे हैं। शौकीन है एक और नई वीडियो के साथ सवाती। हाँ तो भाई आज मौजूद हूँ मिनी लालूखेत मतलब औरंगी टाउन के अंदर मौजूद हूँ असद गोट फार्म पे। अल्हम्दुलिल्लाह भाई 3 दिन बाद असद गोट फार्म की फिर से वीडियो बनने जा रही है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जबरदस्त रिस्पांस आया और पिछली वीडियो पे सारा माल भाई सोल्ड आउट हो गया। मैंने पहले ही कहा था क्योंकि रेट इतने मुनासिब। और मजे की बात आप शौकीनों को बताऊं, कितने ऐसे लोग हैं कि असद भाई बता रहे हैं कि लालूखेत बकरा मंडी गए, उसके बाद वहां से मायूस हो गए हमारे पास से आके भाई बकरे परचेज करके लेके गए। क्योंकि मैं तो शौकीनों बोल रहा हूँ कि वीडियोस में कि भाई यहाँ के रेट मुनासिब है, लेकिन फिर भी लोग अपनी दिल्ली तसल्ली करने के लिए लालूखेत जा रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बस यहाँ पर आ रहे हैं तो अपने सौदे बना रहे हैं। बहरहाल भाई वीडियो पूरी आप लोगों ने लास्ट तक देखनी है। पूरे पाकिस्तान डिलीवरी है, किसी भी कोने के अंदर एक एक करके रेट बताऊंगा। वीडियो को लाइक करते, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करते और कमेंट करके लाजमी करके आज की कलेक्शन आप शौकीनों कैसी लगी, क्योंकि आप लोगों का सवाती काम ही शौकीनों के लिए करता है। तो पहली माशाल्लाह से भाई मैंने बकरी निकलवाई। उसकी वजह क्या है कि भाई असद गोट फार्म पे अभी तक आपको 2025 के बकरे दिखा था भाई। पहली दफा असद भाई एक बकरी माशाल्लाह 2 बच्चों के साथ लेकर आए आप लोगों की भरपूर फरमाइश के ऊपर। और असद भाई मेरे सामने मौजूद है। सलाम असद भाई, क्या हाल है? ठीक ठाक है? करम अल्लाह पाक। असद भाई ये बताया बकरी इस टाइम पे दोनों बच्चे नरे मादे क्या है? दोनों शौकीनों इस टाइम पे भाई मादा। उम्र में कितने होंगे असद भाई? तकरीबन शौकीनों भाई महीने के। और बकरी दांतों के अंदर भाई 6 पे जा रही है। दूध में असद भाई कितनी है? बच्चों को पिला के आधा किलो दे रहे। क्या बात है भाई, बच्चों को पिला के भाई आधा किलो दे देती। असद भाई पैसे बिल्कुल जायज 65,000। क्या बात है। जो शौकीन कहते हैं कि सवाती भाई यार मुनासिब पैसों में अच्छी दूध वाली बकरी बच्चों के साथ दिखा दें। दोनों बच्चे माशाल्लाह से मादी हैं। 65,000 रुपए में शौकीनों 2 बच्चों के साथ आपको बकरी मिल जाएगी। इंतहाई मुनासिब कीमत में पाकिस्तान के किसी कोने में मंगवाना चाहते हैं इंशाल्लाह ताला भाई डिलीवर भी करेंगे। और ये देखें यहाँ से आप लोग लेंगे तो यहाँ पर फ्रॉड झूठ नहीं होता। अक्सर मंडियों में दूध रोका हुआ होता है और आप लोग देख के कहते हैं यार क्या बकरी के हवाना है, कैसे माशाल्लाह दूध है। तो बहरहाल भाई बच्चे भी आप लोग देख लें, कोई बदनस्ल बच्चे नहीं है, अच्छे नस्ल वाले बच्चे। मजीद माल भी दिखाता हूँ। एक और माशाल्लाह भाई मैंने गुलाबी की जोड़ी निकलवा दी है माशाल्लाह माशाल्लाह भाई। नजरे बस से बचा है। ये बताए असद भाई ये उम्रों में कितने इस टाइम पे और क्या डिमांड है? 3 महीने के बच्चे हैं इनके 70,000 और अलग अलग बोले तो 35। क्या बात है शौकीनों भाई, ये भी इंतहाई मुनासिब भाई 35,000 रुपए में शौकीनों ये दोनों बकरे आपको दे देंगे। और ये बताता चलूं कि भाई 2025 कुर्बानी पे बिल्कुल तैयार होंगे। अभी शौकीनों देख लें इनकी हाइट लेंथ माशाल्लाह अच्छे, आगे से झालरें वगैरह भाई इसकी झालर पे हाथ लगाना। ये देखिए ये अच्छे बनने वाले बच्चे शौकीनों। ये मैं कहता हूं हमेशा थोड़े भाई पैसे बढ़ा लें, अच्छी चीज पे शौक कर लें, सस्ते के चक्कर में ना जाएं। क्योंकि अभी जो टाइम है पूरे 11 महीने अच्छे नस्ल वाले बच्चे परचेज करें। भाई थोड़ी साइड घुमाना दो इसकी। ये देख ले आप लोग क्या करते हैं 10-12 हजार रुपए के चक्कर में बिल्कुल ही आड़ू चीज खरीद लेते हैं। ना वो बनने वाली होती है। शौक तो हो जाता है लेकिन शौक खराब होता है। ये चीज पालेंगे इंशाल्लाह भाई आपका शौक में भी इजाफा होगा। थोड़ी भाई टोर करवाना दो, थोड़ा चला भी दो। ये देख ले भाई 35,000 रुपए में मजीद माल भी दिखाता हूँ। एक और माशाल्लाह में मैंने बकरों की जोड़ी निकलवा जो कहते हैं सवादी भाई 2025 कुर्बानी पे भाई बिल्कुल तैयार बकरे हो भाई। लाल अबलग के अंदर बहुत ही खूबसूरत बकरे, एक हल्के प्रिंट के अंदर है और एक माशाल्लाह से भाई डार्क प्रिंट के अंदर है। अच्छा सर भाई उम्रों में क्या और क्या डिमांड है? 4 साढ़े 4 महीने के बच्चे हैं 55,000 जोड़ी का। क्या बात है शौकीनों भाई, जोड़ी भाई 55,000 रुपए में दे देंगे। 4 से 5 माह के माशाल्लाह से भाई बच्चे। अभी शौकीन आप लोग यहाँ से परचेज करें। और पलाई के हवाले से जो शौकीन कह रहे हैं, रिसेंटली भाई मैंने वीडियो बनाई है यूएसए गोट फार्म की, वहां पर पलाई पे थे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं देख रहा हूँ भाई काफी शौकीन दे भी रहे हैं। थोड़ी भाई साइड दिखाना, परली साइड करना दोस्त, कानों की लेंथ वगैरह अच्छे झालर वाले माशाल्लाह से भाई बच्चे। गुंजाइश दिखाओ दोस्त बच्चे के अंदर। ये देख ले अभी तो शौकीनों बिल्कुल खाली इसी तरीके से भाई। ये देख ले दोनों आंखों पे पासा पिंक नोज के अंदर और भाई 55,000 रुपए में जोड़ी दे देंगे। उसकी भाई थोड़ा घुमाना। ये देख ले क्या माशाल्लाह भाई खूबसूरत जोड़ी। छोड़ दो अच्छे हाथ पैरों के। बार बार कह रहा हूँ शौकीनों जिस तेजी से ये माल बेच रहे ना फौरन लेना है। एक और माशाल्लाह से भाई मैंने जोड़ी निकलवा दी है। एक बकरी है माशाल्लाह से भाई और एक बकरा जो कहते हैं सवाती भाई यार जोड़ी दिखा दे ताकि हमारा भाई बकरी का भी शौक हो जाए और साथ में भाई कुर्बानी 2025 के बकरे का भी शौक हो जाए। असद भाई ये बताएं इस वक्त की उम्रों में क्या और क्या डिमांड है? 5 साढ़े 5 महीने के जोड़ी के 65,000। क्या बात है शौकीनों भाई, जोड़ी का भाई 65,000 रुपए में एक नहीं
65,000 रुपए में भाई जोड़ी आपको दे देंगे। 4 से 5 माह के बता रहे हैं। असद भाई मुझे ये बताएं, आप इस वक्त ये 4 से 5 माह के आपने बोले, ऐसा ही है? ठीक हो गया। बहरहाल भाई परली साइड भी दिखाना दोस्त, ये देख ले भाई, साइड भी परली। अभी आंडू के अंदर है असद भाई। जी हाँ, ये भाई आंडू के अंदर ब्रीडर बनाना चाहते हैं ब्रीडर बना लें। आप भाई कुर्बानी के लिए तैयार करना चाहते हैं कुर्बानी के लिए तैयार कर लें। पिंक नोज के अंदर माशाल्लाह भाई दोनों आंखों पे पास है, बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह से भाई बकरे। पिछली वीडियो में आपको तोतापुरी का शौक कराया था, फिर आप लोगों की रिक्वायरमेंट है कि सवादी भाई इस कैटेगरी का माल लें। जैसा आप बोलेंगे शौकीनों भाई वैसा माल। अगर मिसाल के तौर पे आज की वीडियो में कोई माल मिसिंग है, जैसे आपको कोई माल चाहिए और वो माल नहीं है इस वीडियो के अंदर, तो आपने असद भाई से राब्ता करना है और अपनी रिक्वायरमेंट बतानी है कि हमें इस कैटेगरी का माल चाहिए, तो असद भाई आपको वाला माल भी ला के दे देंगे। थोड़े इनकी टोर करवा, थोड़ा चला दो भाई, थोड़ा चला दो, मजीद माल भी दिखाता हूँ। एक मैंने बहुत ही माशाल्लाह से भाई खूबसूरत जोड़ी निकलवा दी है। एक माशाल्लाह से भाई बकरी है और एक बकरा है। असद भाई ये बता उम्रों में क्या और क्या डिमांड है? 3 साढ़े 3 महीने के हैं, इनके 40,000 दोनों। क्या बात है शौकीनों भाई, 40,000 रुपए में एक नहीं 40,000 रुपए में जोड़ी दे देंगे माशाल्लाह से भाई। क्या खूबसूरत बच्चा है भाई, लाल अदरक के अंदर पिंक नोज में, और बहुत ही बेहतरीन माशाल्लाह भाई चीज है। इसी तरीके से भाई इसके साथ में मुंडी है, अच्छा मुंडी नहीं है, लग ऐसी रहेगी भाई, मुंडी बकरी है। पर भाई थोड़ा टोर करवाना, थोड़ा चलाना। ये देखिए भाई 40,000 में जो कहते हैं सवादी भाई छोटा मोटा अच्छा खूबसूरत शौक हो जाए तो भाई उनके लिए मजीद माल भी दिखाता हूँ। तो भाई जो गुलाबी बकरों का शौक रखते हैं माशाल्लाह से भाई गुलाबी की बहुत ही खूबसूरत जोड़ी आएगी। और भाई क्या कहने यार इस जोड़ी के, अगर मैं होता ना तो भाई मैं ये जोड़ी परचेज कर लेता। माशाल्लाह भाई पूरी कपली है, कहीं भी स्पॉट नहीं है। ये माशाल्लाह से भाई बकरा है, ये भाई बकरी है। इस टाइप पे कानों की लेंथ वगैरह, नकोट झालर वगैरह आगे से चेक कर ले। ये बताए असद भाई क्या उम्र में और क्या डिमांड है? बकरा 4 महीने का, पर 5 महीने। सही है। पैसे 70,000 अलग अलग बोले तो 35। क्या बात है भाई, 35,000 रुपए में शौकीनों ये दे देंगे। 35,000 रुपए में ये दे देंगे। रेट इंतहाई मुनासिब है। बार बार कह रहा हूँ, लोग लालू खेत जब जाते हैं उसके बाद इन लोगों के पास आते ना तो वाकई कहते हैं असद भाई आपके रेट मंडी से बहुत मुनासिब है। और भाई परली साइड दिखाना दोस्त, परली साइड दिखा दो। ये देखिए खूबसूरत माशाल्लाह भाई, कहीं स्पॉट नहीं है। हेड टू टेल पूरा पिंक हो रहा है, पूरा गुलाबी माशाल्लाह से भाई हो रहा है। 35,000 रुपए में शौकीनों कहाँ मिलते हैं ऐसे बच्चे। इसी तरीके से भाई पट भी देख ले आप लोग। ये भाई 6 माह की, ऐसे ही है 5 माह की। बताइए थोड़ा भाई छोड़ भी दो। जोड़ी लेना चाहते जोड़ी ले ले, अलग अलग लेना चाहते अलग अलग ले ले। मजीद माल भी दिखाता हूँ। एक और माशाल्लाह से भाई मैंने पासो वाला बकरा निकलवा दिया भाई, 2025 के लिए बिल्कुल तैयार बकरा है। ये बताया असद भाई उम्र में क्या है और क्या डिमांड है? 4 महीने का 32,000। क्या बात है, बेहतरीन रेट है भाई। आज तो असद गोल्ड फार्म ने, मैं समझता हूँ भाई धमाके कर दिए माशाल्लाह, इंतहाई मुनासिब। सिर्फ और सिर्फ 32,000 रुपए। क्या बात है भाई, ये पठ नहीं है शौकीनों, ये बकरा है। शायद आपको लग रहा हो कि शायद मैं बकरियां दिखा रहा हूँ, पठे दिखा रहा हूँ। ये इंशाल्लाह ताला जब आप लोग पालेंगे 2 दांत ऐसे तैयार बकरे होंगे। साइड घुमाना तो इसकी साइड घुमा दो। 32,000 रुपए में शौकीनों भाई आपको ये मिल जाएगा। पूरे पाकिस्तान डिलीवरी है, कराची के किसी कोने में, पाकिस्तान के किसी कोने में मंगवाना चाहते भाई आपको मिल जाएगा। पिंक नोज के ऊपर से भाई दोनों आंखों पे पासा या गया, पूरे फ्रेम पे अच्छे हाथ पैर का छोड़े छोड़े थोड़ा। ये देखिए भाई गुंजाइश भी असद भाई दिखा रहे कि बच्चे में कैसी गुंजाइश है। मजीद माल भी दिखा। तो भाई जिस चीज का था इंतजार आ गया वो शाकार। हर वीडियो के अंदर असद भाई की एक अनमोल चीज लाजमी होती है। आज की वीडियो में माशाल्लाह भाई असली और नस्ली चीज माशाल्लाह भाई, कलर वाली, जो हुस्न वाली और जो बेहतरीन चीज पे, एंटीक चीज पे शौक करते हैं। ये बताएं असद भाई ये इस टाइम नस्ल में क्या है? ये टेडी है, माकड़ी में आई। क्या बात है भाई, टेडी के अंदर माकड़ी में आएगी। कलर देखे माशाल्लाह ऐसा लग रहा है बिल्कुल हिरन नहीं होती, हिरन वाला माशाल्लाह से भाई स्टाइल है। ये बताएं क्या डिमांड कर रहे हैं? इसके 30,000। क्या बात है भाई, जैसी चीज लेकिन वैसे पैसे नहीं, पैसे इंतहाई मुनासिब। सिर्फ और सिर्फ भाई 30,000 रुपए में शौकीन आप लोगों को दे देंगे। बहरहाल कलर पैटर्न देखिए इसका भाई, मैं चेहरा दिखाता हूँ। ये देखिए हिरन वाला माशाल्लाह से भाई चेहरा है, काले अबलक के अंदर आ रही है। थोड़ा इसकी भाई टोर करवाओ, हालांकि इसके माशाल्लाह भाई खुर भी वाइट है। ये देखिए क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह माशाल्लाह भाई शौक वाली चीज है। सिर्फ और सिर्फ 35,000। अबे क्या बात है भाई, मैं ज्यादा पैसे बोल रहा हूँ। सिर्फ और सिर्फ शौकीनों 30,000 रुपए में दे देंगे। ये टिकट आइटम है, फौरन आप लोगों ने खरीदे हैं। ऐसी बहुत कम चीजें देखने को मिलती है और बहुत कम माल आता है। बहरहाल थोड़ी टोर करवा दे। क्या बात है, फुर्ती चेक करें माशाल्लाह माशाल्लाह। असद भाई और क्या दिखा रहे हैं? अभी जो माल खत्म है, जो दिखा है वही है इंशाल्लाह दूसरी वीडियो। चले शौकीनों भाई आज का लोग यहाँ पर एंड करते, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। सवादी को इजाजत, अल्लाह हाफिज।